الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. میرے انتہائی قابل قدر لائق عزت تکریم سامعین محترم، اللہ رب العزت جو ہم سب کے خالق و مالک ہیں، لوگوں کا تذکرہ فرماتے ہوئے بیان کر رہے ہیں جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے پسند کر لیا ہے. اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام میں روح پھونکی. آدم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے برگزیدہ پیغمبر، جنت میں رہنا شروع کر دیا. آپ کو یاد ہوگا وسوسہ پھر کس نے ڈالا، اور جانسا کیا دیا؟ فوسوس الیہ الشیطان، فوسوس الیہ الشیطان قال یا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. جانسا دیکھیے اس کا، کہتا ہے میں تمہیں ایسا درخت نہ بتاؤں، اس کا پھل تناول کر لو، شجرۃ الخلد، ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہو گے، وملکن ایسی بادشاہی ملے گی، لا یبلا جو بادشاہی ختم ہی نہیں ہوگی. دو جان سے دیے نا، پہلا جان سا کہ تم ہمیشہ رہو گے، اور دوسرا تم اکیلے نہیں رہو گے، بادشاہ بن کے رہو گے. دنیا کا کوئی بھی گناہ ہے اس میں سب سے پہلے شیطان یہ دو ہی جان سے پیش کرتا ہے. کون سے جان سے؟ حرام کھانے والے کو بھی کیا کہتا ہے؟ موت کوئی نہیں آنی، یہاں عیش کر لے جو کرنی ہے. بابر بعیش کو شاہ عالم دوبارہ نہیں، بابر تو عیش ہی کرے گا، زندگی کون سی دوبارہ ملنی ہے. اور دوسرا جان سا، تمہیں پوچھنے کی جرت کسی کو کیا ہے؟ تم اپنی مرضی کے مالک ہو، تم کیا ہو؟ کوئی جو مرضی سوچے، تمہیں تو اپنی لذت لینی ہے. اللہ رب العزت کا حکم اور فیصلہ اٹل فیصلہ ہے. درخت کا پھل کھا لیا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت سے زمین پر تشریف لے آئے. تصل الذنوب إلى الذنوب وترتجي درج الجنان وفوز نيل العابدين. أنسيت ربك حين أخرج آدم منها إلى الدنيا بذنب واحد. تصل الذنوب إلى الذنوب وترتجي. آج آدم کا بیٹا گناہوں پہ گناہ بھی کرتا ہے اور خواب جنت الفردوس کے دیکھتا ہے، بیسیوں روزانہ گناہ کرتا ہے. اس مسکین کو پتا نہیں کہ اس کے ابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ایک خطا کی تو اللہ نے اس جنت سے زمین پہ اتار دیے. یہ زمین پہ بیٹھے سینکڑوں گناہ کرتا ہے، خواب کون سے دیکھتا ہے؟
जन्नतुल फिरदौस, जन्नते मुअल्ला। और उस जन्नत से एक मामूली सी खता की वजह से जो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहाँ उतार दिया, जमीन पर। ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا فاحرص على عمل تكون بفعله في يوم موتك ضاحكا مسرورا। آدم کے بیٹے، تیری دوسری حقیقت بھی بیان کرتا ہوں، شاعر کہہ رہا ہے जब तुम पैदा हुए तो तुम क्या कर रहे थे, आदम को तो अल्लाह ने मिट्टी से बनाया ना और रूह फूंक दी। जब तुम पैदा होते हो तो सबसे पहला काम क्या करते हो, दुनिया में आते ही क्या करता है इंसान, रो पड़ता है, हाय मैं क्यों आ गया। तुम रो रहे थे और तेरे रिश्तेदार मुस्कुरा रहे थे, कोई कह रहा था कि मैं आज अंकल बन गया हूँ, कोई कह रहा था मैं नाना अबू बन गया हूँ, कोई कह रहा है कि मैं मामू बन गया हूँ, सारे लोग मुस्करा रहे थे, तुम अकेले रो रहे थे। فحرص على عمل تكون بفعله في يوم موتك ضاحكا مسرورا। अब जिंदगी का मौका मिल ही गया है तो ऐसे अमाल करो कि जब तुम दुनिया से जाने लगो तो तुम तो मुस्करा के अपने रब के पास जाओ और दुनिया तुम्हारे फिराक से रो रही हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गजब की दो किस्में बयान की हैं, अल गज़ब लिल्लाह वल गज़ब लिनफ्सिह। अल्लाह के लिए गजब गुस्सा करना और अपनी जात के लिए गुस्सा करना। तवज्जो है सब भाइयों की, आप गुस्सा तो नहीं करेंगे इंशाअल्लाह, बात भी गुस्से की हो रही है ना। गजब की दो किस्में, अल गज़ब लिल्लाह वल गज़ब लिनफ्सिह। अल्लाह के लिए गुस्सा करना और अपने लिए गुस्सा करना। अल्लाह के लिए गुस्सा करना वाजिब है, अपनी जात के लिए गुस्सा करना, उसको तर्क करना छोड़ना, ये भी अफजलियत को हासिल करना है। मैंने पिछले दर्स में गुजारिश की थी कि स्पीकर जैसा भी होना छोड़ दिया करें। इत्तेफाक से सुफियान की जब से बात पड़ी ना तो मुझे भी गुस्सा आ जाता है, फिर मैं पी जाता हूँ कि दर्स में कुछ चलता फिरता नजर आए ना मुझे बहुत गुस्सा आता है, फौरन मैं फिर पी लेता हूँ क्योंकि ऐसा तवज्जो हट जाती है ना। छोड़े, वैसे भी आवाज़ इंशाल्लाह पहुँच जाएगी। अल्लाह के लिए गुस्सा करना वाजिब है और अपनी जात का गुस्सा छोड़ देना ये अफजलियत को हासिल करने के मुतरादिफ है। अगर कोई ये कह दे कि मुझे गुस्सा आता ही नहीं, समझ लेना झूठ बोल रहा है या ये बीमार है। ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ने इसमें गुस्सा रखा है और उसको आए ही ना गुस्सा। हाँ ये कह सकता है कि गुस्सा मुझे आता है लेकिन मैं कंट्रोल कर लेता हूँ। कोई कहे कि मुझे दुनिया में किसी से मोहब्बत है ही नहीं, झूठ बोल रहा है। क्या उसको वालदैन से भी मोहब्बत नहीं है? क्या उसको अपने रब से और अपने हादी मुर्शिद से भी मोहब्बत नहीं है? अपने बच्चों से मोहब्बत नहीं है, किसी से नहीं है, अपने से भी मोहब्बत नहीं है? ये झूठ है, क्योंकि अल्लाह ने रखा है कि ये मोहब्बत भी करेगा ये गुस्सा भी करेगा, लेकिन उसको बैलेंस करने के लिए कवायद बताए हैं, शरीयत उतारी है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने प्यारे पैगंबर को खुद हुक्म दे रहे हैं, या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन जाहिदिल कुफ्फार
الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, جاہد الکفار والمنافقین, جہاد کیجئے کافروں کے ساتھ بھی منافقوں کے ساتھ بھی. واغلظ علیہم, سختی کیجئے ان پر. سختی کس چیز کے ساتھ ہوگی؟ غصہ ہوگا تو سختی ہوگی. مأواہم جہنم, ان کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم. وبئس المصیر, اور یہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اب غصے کا حکم کس نے دیا ہے؟ کس کو دیا ہے؟ پیغمبر کو. قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, لڑائی کیجئے جن کا اللہ پہ ایمان نہیں, جو نان بلیورز ہیں. لڑائی پیار سے ہوتی ہے کہ غصے سے؟ غصے سے. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء قاتلوهم, کافروں سے قتال کرو. يعذبهم الله بأيديكم, قتال غصے سے ہوتا ہے کہ پیار سے؟ بولے کون حکم دے رہا ہے؟ کافروں سے قتال کرو. یعذبہم اللہ بأیدیکم, تمہارے ہاتھوں سے اللہ ان کو عذاب دے گا. ویخزہم, ان کو ذلیل کرے گا. ویشفی صدور قوم مؤمنین, اور مومنوں کے دلوں میں جو روگ لگ چکا ہے ظلم سہ سہ کہ اللہ اس کو شفا دے گا. یہ روگ کس چیز کا ہوتا ہے؟ غصہ آتا ہے لیکن انسان کی جاتا ہے. وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ, اور جو مومنوں کے دلوں میں غصہ ہے اللہ اس غصے کو بھی ٹھنڈا کر دیں گے. اس کے مطلب مومن غصہ کرتا ہے, لیکن کب کرتا ہے؟ جب کس کا حکم آ جائے؟ اللہ کا حکم آ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, کہتے سر تاج رسول, میں رات کو دو اونٹنیاں لے کے جا رہا تھا, آپ کے صحابی نے نماز شروع کر دی, مجھے بڑا ضروری کام تھا, میں نے اونٹنیاں باندھی اور اس کے ساتھ نماز شروع کر دی, اس نے سورۃ البقرہ شروع کر دی, میں نے انتظار کیا ابھی بس کرتے ہیں ابھی بس کرتے ہیں, جب میں نے دیکھا کہ معاملہ تو کچھ اور ہے, میں نے آرام سے نماز توڑی اور اپنی نماز پڑھی اور اونٹنیاں لے کے میں روانہ ہو گیا. یہ بھی کوئی بات ہے کہ شام کی نماز میں سورۃ البقرہ پڑھی جائے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ابتدائی اسلام میں, حالانکہ ایسا کرنا تو ٹھیک نہیں ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو درست کر دیا. آپ صحابہ کو بلایا, ایھا الناس, او لوگو, ان منکم منفرین, تم میں کچھ لوگ نفرت پھیلانے والے ہیں. ایوکم یصلی بالناس فلیتجوز, لوگوں کو جو نماز پڑھائے قرات میں تخفیف کرے. فإن فیہم الضعیف والکبیر والمریض وذی الحاجۃ, پتہ ہے مقتدیوں میں کچھ لوگ کمزور ہوتے ہیں, کچھ لوگ بیمار ہوتے ہیں, کچھ لوگ بوڑھے ہوتے ہیں, کچھ ضرورت مند ہوتے ہیں, اور جب اکیلے پڑھو جتنی چاہو لمبی قرات کر لو.
या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गुस्सा किया है। किसने गुस्सा किया है और क्यों गुस्सा किया है? मसलहतुल आमा को देखकर कि किसी को मुतनफर न किया जाए। पहली मरतबा को मस्जिद में आया है, लेकिन ये उस वक्त की बात थी, आज की बात नहीं है। अब इस्लाम मुस्तकिर हो चुका है, उस वक्त इस्लाम की इब्तदाई अयाम थे। लेकिन बाद में खुद क्या फरमाया कि सुबह की जब नमाज पढ़ाई जाए तो मैं बैन सित्तीन इलल मिया कि 60 से 100 आयतें सुबह की नमाज में पढ़नी चाहिए। एक अलग बात है कि हम पढ़ते तो नहीं है आजकल, चूँकि सारे 20-20 साल बूढ़े आगे हैं मार्केट में, तो फिर जाहिर है 60 से 100 तक हम आयतें तो नहीं सुन सकते। बल्कि वो बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल आवाज़ देते थे, या बिलाल अज़िन अरिहना या बिलाल अरिहना या बिलाल, बिलाल अज़ान के ये कुछ सुकून मिल जाए। और यहाँ कारी साहब क़िरात लंबी कर दे तो हम खड़े कुछ कह तो नहीं सकते, हम कहते हैं अनक़िज़ना या इमाम, ओए हमारी जान छोड़ भी दे, आइंदा से नहीं आएंगे हम, किसी और मस्जिद में चले जाएंगे। यही होता है। अब नमाज हो रही थी इत्तेफाक से, यकीन मानो इतनी लज्जत आ रही थी माशाल्लाह। और मेरी कल्बी दुआ है अल्लाह ताला करोड़ हर रहमतों से हमारे भाई को नवाजे। कुरान यकीन मानो है ही बड़ी नेमत। अल्लाह ताला ने जो लास्ट इम्प्रेशन और फर्स्ट इम्प्रेशन इसमें रखा है, मेरी समझ से बालातर है। हो सकता है क्योंकि मैं कम इलम हूँ, मुझे कुछ दुनिया और दीन का कुछ ज़्यादा पता नहीं, लेकिन मेरी समझ से बालातर है जिसने कुरान मजीद का फर्स्ट इम्प्रेशन और लास्ट इम्प्रेशन महसूस कर लिया है, उसके कान में मौसीकी जचती कैसे है? ऐसा रिदम कुरान मजीद का, ऐसी लज्जत और हलावत है कि इंसान वर्ताए हैरत में चला जाता है कि अल्लाह की कलाम कितनी प्यारी है। और कभी कभी वो इत्तेफाक से वो कुरान मजीद की आयत है, लहुम्मा यशाउन फीहा, जन्नत में जो चाहोगे अल्लाह पूरा करेगा। तो कभी कभी ख्वाहिश पैदा होती है कि मिस्री कुर्रा को भी सुन लिया, सऊदियों को भी सुन लिया, जी चाहता है जिसकी कलाम है जन्नत में अल्लाह वो भी सुनाई दे। कलाम किसकी है? और दाऊद अलैहिस्सलाम को जो 70 लहजात में पढ़ते थे वो कैसे पढ़ते होंगे, जरा सोचिए। अल्लाह हमारे नसीबे में फरमाए। कोई बताएगा मैं क्या कह रहा था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी गुस्सा किया। देखा एक आदमी छोटी छोटी बात पे जमीन आसमान के खिलाफ मिला देता है, हाइपर हो जाता है। फरमाया इन अबगदर रिजाल इलल्लाह अल अलदुल खसम, सबसे नापसंदीदा शख्स अल्लाह के यहाँ वो है जो झगड़ालू हो। जो कौन हो? और हम कहते हैं सबसे बहादुर ये है जो किसी को बात करने नहीं देता। अल्लाह के रसूल क्या कह रहे हैं? सबसे मबगूज तरीन इंसान वो है जो बात बात पे झगड़ा करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गुस्सा किया। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु इहराम बांधा हुआ है, कहा सवारी लेके आओ, सवारी गुलाम के पास थी और सवारी कहीं चली गई। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आज़मत को देखते हुए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को गुस्सा आ गया। उन्होंने गुलाम को दो लगा दी। मैं किसकी बात कर रहा हूं? जो कायनात में सबसे अफजल सहाबी हैं, लेकिन चूंकि उनका मुकाम दीन में इतना था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो क्या फरमाया, अय्युहन्नास उन्दुरु इला हादल मुहरिम, उन्दुरु इला हादल मुहरिम, इस इहराम बांधे हुए शख्स को देखो ये कर क्या रहा है। इहराम बांधा हुआ है, जबकि इहराम में तो ऐसा करना जायज नहीं, लेकिन उसके मुकाबले में अबू मसूद बदरी उसके गुलाम ने कोई बात की तो एक लगाई उसको। सरताज रसूल गुस्से में आ कहते हैं, या अबू मसूद कैफ बिक यौम अल कियामा,
क्या बनेगा क़यामत के दिन, जब तेरे गुलाम का हाथ होगा और तुझ पे ये हाथ बरस रहा होगा। अल्लाह के सुने गुस्सा किया, दीन के लिए, इस्लाम के लिए, अल्लाह की रिजा के लिए गुस्सा करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया, अल्लाह के रसूल ने खुद गुस्सा किया। मैं आपसे गुजारिश करूंगा, ये मेरी और आपकी जिंदगी का बड़ा ही मुहिम एक रवैया है जिस पे आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उमर आए, कहते हैं अल्लाह के रसूल कुरान की ये बात कैसे है? फद्दरा फी सदरी, आपने उमर के सीने में एक मारी। कहां मारी? और साथ दुआ की, अल्लाहुम्मा अख्स अनु शैतान, अल्लाह उमर से शैतान को दूर कर दे। एक छोटा सा सवाल कर सकता हूं मैं और आप? उमर से महंगे तो नहीं? हमने लिखा होता ना, मार नहीं प्यार। अगर इसको तोड़ के पढ़ा जाए, मार नहीं प्यार, तो शायद ठीक हो जाए। ये लिखा होता ना, उबाय इब्न काब रजी अल्लाह तआला अन, उन्होंने भी कोई किरात के बारे में बात की, अल्लाह के रसूल ये कैसे और ये कैसे। सही मुस्लिम की रिवायत में कोट कर रहा हूं, अल्लाह के रसूल ने फद्दरा फी सदरी, उबाय इब्न काब के सीने में मारा। और उबाय इब्न काब सही मुस्लिम की रिवायत में क्या बयान करते हैं? सफिस्तु अरकन, मेरे पसीने छूट गए। वकअन्नी अंज़ुरु इलस समा, गोया कि मैं आसमान की तरफ देख रहा था। इसका तर्जमा अगर समझाने के लिए किया जाए तो क्या करेंगे? मेरी अखाँ ही पुठियाँ हो गई हैं। मैं और आप, मेरे और आपके बच्चे तो भाई अपने काब से महंगे हैं, लेकिन कवायद हैं, गलत मफहूम ना लीजिएगा, कवायद हैं गुस्सा करने के, मारने के। कायदा क्या है? मेरी इस बात का मकसद जो कुर्रा, जो हुफाज, जो मुअल्लिमीन, मुदर्रिसीन, मुरब्बीजीन, मुज़क्की बैठे हैं, गलत ना ले लें। तीन कायदों को कभी नहीं छोड़ा जाएगा गुस्से का इजहार करते वक्त। सबसे पहली बात, गुस्सा आए, ला तद्रिबिल वज्ह, चेहरे पे मत मारो। फ़इन्नस सूरत मुहतरमा, क्योंकि चेहरा अल्लाह ताला ने मुहतरम बनाया है, किसी को चेहरे पे नहीं मारते। दूसरा कायदा, ला युद्रब फौक अशर ضربات الا في حد من حدود الله। हद जो हदूद अल्लाह ने मुकर्रर की है, 10 छड़ियों यह 10 कोड़ों से ज्यादा हद होती है जो शरी हुदूद नहीं, वैसे को गलती हुई है तो 10 छड़ियों से ज्यादा लगाना जायज नहीं। आज क्या होता है, जनाब टीचर साहब को गुस्सा आ गया था तो बस उसने स्कूल लेट गया तो उसने 50 छड़ियां लगाई हैं। इंसानियत नहीं है ये। हजरत कारी साहब आ चुके जलाल में आ गए थे तो उन्होंने 60 छड़ियां लगाई हैं। इंसानियत नहीं, गुस्सा ना कीजिएगा। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है, हमारी भी मजबूरी है, कुरिल हक वलो कान मुर्रा, हक बोलो खा कड़वाई क्यों ना लगे। मैं वो मिजाज बयान कर रहा हूँ जिससे दीन से नफरत होगी लोगों को। हमें कवायद की रोशनी में दीन अपनाना है। फरमाया चेहरे पर मत मारो। और दूसरी बात, हद हो तो 10 से ज्यादा मारेंगे। एक बच्चे ने सबक नहीं सुनाया, कौन सी हद लगेगी? नऊज़ बिल्लाह उसने शराब पी है, नऊज़ बिल्लाह उसने बदकारी की है, नऊज़ बिल्लाह उसने कौन सी ऐसी चोरी की है, कौन सी ऐसी हद है कि सबक ना सुनाने पर 40 40 और 50 50 लाठियां और छड़ियां बरसाई जाती हैं, किस दलील की बुनियाद पर? ये जालिम भी है जो अपनी जान पे भी जुल्म कर रहा है, इससे पूछताछ होगी, और उस फूल पे भी जुल्म कर रहा है जिस फूल की खुशबू को बखेरने के लिए वालिद उसके हाथ में दे के चला गया है।
और ये पैगाम पहुंचाओ। और तीसरी बात, गुस्सा जब आए तो गुस्सा निकालने के लिए नहीं मारना चाहिए, बल्कि उसकी इस्लाह के लिए मारना चाहिए। अब कैसे पता चलेगा? सलफ का रवैया ये था, गुस्सा आता उठ के क्लास से बाहर चले जाते, देखने वाला बड़ा तजुब करता क्या हुआ, फिर वापस आके कहते इधर आओ, फिर उसको जो सरजिश करनी होती करते। कहा ये क्या? कहा उस वक्त मैं गुस्से में आया हुआ था, मुझे डर लगा कि कहीं मैं हुदूद से तजावुज न कर जाऊं, मैं इसको खैर खाई की बुनियाद पे सरजनिश कर सकता हूं, इसको वैसे मारना तो मेरे लिए शरान जायज ही नहीं है। क्यों जायज नहीं है? मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के असूल के साथ सहाबा बैठे हुए थे, पूछा था दरून है मैंने मुफलिस, जानते हो मुफलिस कौन है? कालू मल्ला दिरहम लहु वला मता, जिसके पास दिरहम दिनार ना हो। कहा नहीं, ये तारीफ सही नहीं है। अल मुफलिस फीना मन याती यौम अल कियामति बिसलातिन وصيام وصدقة, مفلس وہ ہے جو نمازی ہو, روزے دار ہو, صدقہ و خیرات کرنے والا ہو. ويأتي قد شتم هذا او ضرب هذا او قذف هذا او سفك دم هذا او اكل مال هذا, پانچ बुराइयां भी उसने दुनिया में की होंगी, किसी को मारा होगा नाजायज, किसी को गाली दी होगी, किसी पे तोहमत लगाई होगी, किसी को ना हक कत्ल किया होगा, किसी का ना हक माल हड़प किया होगा, दोनों खड़े हो जाएंगे। सयुता हाजा मिन हसनाती وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِ, حقوق لینے والے کھڑے ہوں گے, اس کی نیکیاں ان حقوق والوں کو, گالیاں جنہوں نے کھا کے صبر کیا نیکیاں ان کو دی جائیں گے. فَإِنْسَانِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ أَنْ يُقْضَى مَا عَلَيْهِ, اگر نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور حقوق لینے والے بھی باقی ہیں, اُخِذَتْ مِنْ خَطَايَاهُمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ ثُمَّ طُرِحَ فِي النَّارِ, तो जिन्होंने हक लेने हैं उनके गुनाहों को उठा के इस नमाजी परहेजगार के सर पे रखी जाएंगी बुराइयां और गुनाह, और फिर इसको जहन्नम रसीद कर दिया जाएगा। ये मुफलिस है। आज ये हमारी चौधराहट की निशानी है कि जाते जाते ऐसे किसी को लगा दी, ये हमारी चौधराहट की निशानी है कि बस जी मियां साहब को कुछ ना कहना, लेट ना करना उनका ब्रेकफास्ट जो है लंच, वो इतनी इतनी लंबी गाड़ी निकालते हैं, ये कमाल है, ये कोई कमाल है। और ताज्जुब और तअस्सुफ की बात ये है कि आज इस मिंबर मेहराब जो अमानत है, इसको भी इस्तेमाल करते वक्त इंसान इतना तरबियत से कोरा हो गया है कि यहां बैठ के भी गालियां देता है। अगर गालियां ही देने के लिए मिंबर मेहराब पे बैठना है तो किसी बच्चे को 20 रुपए दे के तुमसे ज्यादा गालियां निकलवाई जा सकती हैं? बात तो यही है ना, यहां बैठकर शरीयत बयान कर रही है। तुम्हें अल्लाह ताला ने वारिस बनाया है तो अंबिया का बनाया है, अंबिया तो गाली नहीं देते थे। इसलिए इस मिशन को समझने की जरूरत है कि मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं तो इस्लाम को कर रहा हूं, इस्लाम रवैया और जाविया कौन सा दे रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुफलिस वो है जो संदा से जहन्नम में चला जाता। इसलिए डॉक्टर और डाकू में फर्क है। डकैती करने वाला छुरी मारता है, खून भी निकलता है, दर्द भी होती है, उसको फौरन पकड़ के हॉस्पिटल में ले जाते हैं, जब हॉस्पिटलाइज हो जाता है तो डॉक्टर स्टिचेस करते हैं, और बसा औकात अगर कोई फायर हो चुका हो तो वो हिस्सा निकालना पड़ता है, गोली का ऑपरेट करना पड़ता है, खून फिर भी निकलता है, और अगर उसको कोई इंजेक्ट ना करें तो दर्द फिर भी होती है। काम तो वो भी उसने भी किया, लेकिन हमेशा डाकू का पर्चा होता है, डॉक्टर का तो नहीं होता। कि होता है उसका भी,
वो आपने सच कहा, हालात ऐसे हैं। उसने हसद की बुनियाद पे ये काम किया, इसने खैर खाई की बुनियाद पे काम किया, इसलिए उस्ताद बाप खैर खाई की बुनियाद पे सरजनिश कर सकता है लेकिन हुदूद में रहकर। इसी तरह खामिद अपनी बीवी को सरजनिश कर सकता है हुदूद में रहकर। हदीस के अल्फाज, बल्कि कुरान मजीद में अल्लाह फरमाते हैं, सईहुन, अगर आप देखो कि बीवी बदतमीजी कर रही है तो सबसे पहला मरहला क्या है, उसको नसीहत करो। नसीहत कैसे? उसको डराओ नहीं, वाकिफुम फिल्लाह, अल्लाह से डराओ। हम क्या करते हैं, वाकिफुम बिततलाक। हम एक वो पंजाबी में एक लफ्ज बोलते हैं ना, भाव बिल्ला रखा हुआ हमने डराने के लिए, तलाक हो जाएगी। वाकिफुम फिल्लाह, अल्लाह से डराओ। क्या कहो, सालेहा औरत ऐसा नहीं करती, नेक औरत की ये शान नहीं, अजमत वाली औरतें ऐसा नहीं करती। फाइजोहन, वाज करो, तहजरोहन फिल मबाजिअ, अगर उनको नसीहत असर नहीं करती बिस्तर अलग कर दो। और सजा के तरीके हैं। इमाम इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह तआला फरमाया करते थे, सबसे बड़ी सजा, वो हदीस में आता है ना कि मोमिन वो है, मन सलिम अल मुस्लिम, मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कामिल मुसलमान वो जिसके हाथ से और जिसकी जुबान से मुसलमान महफूज रहे। हाथ से ये है कि वो मारे नहीं, तो ये भी तो हाथ से कुछ करता ना कि किसी के बारे में कुछ लिख दे, ईमेल कर दे, मैसेज गलत भिजवा दे, हाथ ही है ना, या हाथ से उसको कोई मजाक कर दे, जुबान भी ऐसे। आप भी कह सकते हो, इब्न अब्दुल बर ये लिखते हैं कि कितनी बड़ी बात है कि एक अच्छा संजीदा इंसान उसके सामने कोई जुबान निकाल के खड़ा हो जाए, उसने उसको दुख दिया ना। और सबसे बड़ी सजा ये है, जुबान बंद कर लो, सबसे बड़ी सजा। फाइजोहन वहजरोहन फिल मबाजिअ वद्रिबूहन, अगर नहीं मानती तो फिर सरजनश भी कर सकते हैं, लेकिन उसके कायदे हैं। वो फद्रिबूहन दर्ब, किसके साथ हो, कोई बाजार से कोई मोटी सी लाठी लेके आए, नहीं, किसके साथ, किसी लोहे के लठ के साथ मारना है, नहीं। फद्रिबूहन लफ्ज आ गया गैर मुबर्रह, ऐसी सरजनश हो कि उसकी हड्डी न टूटे न उसको नुकसान हो। अच्छा, फिर किसके साथ मारे, आप हैंड करचीफ इस्तेमाल कर सकते हैं। आप मुस्करा पड़े, अब्दुल्ला बिन अब्बास की बात मैं पेश कर रहा हूं, आप उल्टा हाथ इस्तेमाल कर सकते हैं, वहां अपनी ताकत को दिखाने की जरूरत नहीं है, वहां ताकत को दिखाना है तो अबू हुरैरा की बुखारी मुस्लिम की रिवायत को पेश करो, फरमाया लैसा अश्शदीदु बिस्सुरअ इन्नमा अश्शदीदु अल्लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल ग़ज़ब, पहलवान वो नहीं है जो किसी को गिरा दे पिछाड़ दे, पहलवान वो है जो गुस्से पे कंट्रोल कर ले। ये ताकत है, ये असल कुव्वत है, ये पहलवानी है। आप उल्टा हाथ है, और वो भी कहाँ, आजकल मसाइल पूछने वाले लिखते हैं, बस जी उसको बात हुई तो मैंने एक रैप्टा उसको ऐसा दिया, लेकिन बाद में खैर हम राजी हो गए थे, तो फिर तलाक तो ना हुई, नहीं वो तो मैं गुस्से की हालत में कह बैठा था। कभी किसी ने मुस्कुराते भी तलाक दिए जी, और कहते ऐसी अरबाज, माशाल्लाह माशाल्लाह कितना अल्लाह ताला ने उसको ताकत दी, कहता जी बस बात हुई नहीं, मैंने तो कहा तीन छोड़ के 300 तलाके, मैंने कहा कमाल का बरस तलाकों का आपने मार दिया। अल्लाह के रसूल पे कुरान जो उतरा वो कहते अब तलाक मर्रतान तलकतन व तलका, पहले एक तलाक दो तोहर की हालत में, नई बाज आती फिर दूसरी तोहर की हालत में महीने के बाद, इमसाकुन बिमारूफ और तसरीहुन बिएहसान, फिर
या तो एहसान करके उसको फारिग करो, धक्का दे के नहीं, या अच्छे तरीके से उसको बचा लो। शरीयत के फैसले देखिए कितने प्यारे हैं। भेजना भी है तो एहसान करके, रखना भी है तो अच्छे तरीके से। रुकाना रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये मक्के के पहलवान थे, एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं और कहते हैं, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुश्ती करना चाहते हो? अफसर था जरूसल वाजीम हस्ती, उससे कौन कुश्ती कर सकता है? अब ये पहलवान थे, उसको अपनी पहलवानी पे नाज था। कहा फिर क्या होगा? कहा अगर तुम मुझसे जीत जाओ तो इस्लाम कबूल कर लूंगा। अल्लाह के रसूल को यही चाहिए था। कहा तआल, आओ बे। अल्लाह के रसूल ने उठा के मारा उसको, कहते ठहरिए, मैंने ट्रिक्स इस्तेमाल नहीं की, दोबारा कुश्ती होगी। कहा दोबारा आ जाओ। दोबारा फिर जमीन पर मारा, कहते नहीं नहीं तीसरी मरतबा, और 100 बकरियां भी आपको इनाम में दूंगा। पता नहीं कितना कुछ उसको नाज होगा। सरताज रसूल ने पकड़ा और घुमा के मारा नीचे, फरमाया अम्मल गनम फमरदूदतुन अलैक, और जाओ मुझे बकरियां नहीं चाहिए तो इस्लाम कबूल कर ले, मुसलमान हो गए। अब वो अरब वाले जो हैं, दो उनमें सिफ्ते थी, वो अचानक हमला नहीं करते, जो बात कह देते थे ना, कुछ भी हो जाए उसको माननी पड़ती थी। अब था तो पहलवान, पहलवान तो पहलवान ही होता है, और आपको पता है कि सबसे बड़ी पहलवानी उसको घर में दिखानी होती है कि तुम समझते नहीं हो, मैं समझा लूंगा। बच्चों फिर अब जमाने की क्या ज़रूरत है, बाहर जाके किसी के साथ कुश्ती करो, तुम्हें समझ आ जाए कि कैसे कुश्ती करते हैं। अब बीवी से कुआनबन होगी, उन्होंने 3 तलाकें दे दी। सरताज रसूल के पास आए, रुकाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कहा जाओ, एक तलाक हुई है, तुम्हारी बीवी है, तुम रुजू कर सकते हो। इसलिए एक ही मजलिस में 3 तलाक़ें हों, 300 हों, बल्कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में तो एक शख्स बड़ा ही सखी सरवर था, उसने 1000 तलाक़ें दे दी। तो कहा 999 तो बातिल है, एक ही तलाक हुई है। सखावत सखावत की राहें हैं। तो ये गुस्से की बुनियाद पे सब कुछ होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिजाज क्या दिया है? अल्लाह के लिए गुस्सा करना वाजिब है, हो सकता है हो मोमिन और अल्लाह और उसके रसूल के बारे में कोई गलत बातें करे उसको गुस्सा ना आए, इसका मतलब उसका ईमान नहीं है। हारून और रशीद से किसी ने पूछा था कि अल्लाह के रसूल के बारे में लोग बुरी बातें करते हैं। कहा इस उम्मती को उम्मती कहलवाने का जवाब क्या है जिसके नबी के बारे में जुबान खोली जाए और ये चुप रहे? इसके पास जवाब क्या है? जाती गुस्सा जो है उसको छोड़ना चाहिए। आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक, मा खुय्यर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन अमरैन इल्ला अखज़ अयसरहुमा मा लम यकुन इस्मा فإن كان إثما كان أبعد الناس منه ومن تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمات الله। दो चीजों में जब इख्तियार दे दिया जाता कि अपनी उम्मत के लिए आप ये इख्तियार कर लें या ये इख्तियार कर लें, तो सरताज रसूल अपनी उम्मत के लिए वो चीज इख्तियार करते जिसमें उम्मत के लिए आसानी होती। शर्त यह कि उसमें गुनाह ना होता। अगर गुनाह की बात होती तो सबसे ज्यादा गुनाह से दूर हटने वाले अल्लाह के रसूल होते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी अपना इंतकाम नहीं लिया। मन तकम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफ्सी, अपना जाती इंतकाम नहीं लिया। इल्ला अन तुन्तहक हुरमतुल्लाह, लेकिन अल्लाह की हुरमतों को पामाल होते देखा तो फिर छोड़ा भी नहीं है। इब्ने खतल जो अल्लाह के रसूल को बुरा भला कहता और अल्लाह के बारे में अपनी जुबान दराजी करता, फरमाया इसको पकड़ो, इसके टुकड़े कर दो। कहा अल्लाह के रसूल तो बैतुल्लाह में आ गया है, और मन दखलहु काना आमिना, कुरान कहता है जो बैतुल्लाह में आ जाए अमन में आ जाता है। फरमाया ये बैतुल्लाह का गिलाफ भी अगर इसने पकड़ा है तो इसको वहां भी उड़ा दो, और वहां ही उसको उड़ा दिया गया। वह मुतअल्लिकुन बिअस्तारिल काबा, अल्लाह की हुर्मतों को जो पामाल करता है उसके लिए अल्लाह के रसूल ने कोई गुंजाइश नहीं रखी, इसलिए उससे सॉरी करवाई नहीं है।
ذاتی انتقام نہیں لیا ذاتی غصے کے بارے میں. سرتاج رسول نے فرمایا لیس الشدید بالسرعہ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. پہلوان وہ نہیں ہے جو کسی کو گرا دے پچھاڑ دے, پہلوان تو وہ ہے جو غصے پہ کنٹرول کر لے. میں اپنی بات کو مسلسل چلانا چاہتا ہوں. اللہ کی سون انتقام نہیں لیا, یہ مجھے ذرا یاد کروا دیجئے گا. ایک حدیث میں صحیح بخاری کے آپ کو سنانا چاہوں گا جو اس کے محل پہ خطبے کے درس کے آخر میں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات سمجھائی. مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی قوم, آپ جا رہے تھے ایک ایسی قوم کے پاس سے گزرے, یرفعون حجرا, پتھر اٹھا رہے. قال ماذا يصنع هؤلاء, ان لوگوں کو کیا ہے, یہ کیا کر رہے ہیں؟ قالوا يرفعون حجرا يريدون الشده, یہ ویٹ لفٹنگ کر رہے ہیں, ویٹ لفٹر ہیں اور اپنی طاقت بڑھا رہے ہیں. فرمایا بتاؤ ان سے بھی زیادہ طاقت والا کون ہے؟ اللہ کے رسول یہ تو معروف ہے بڑے. کہا بتاؤ ان سے بھی طاقت والا کون ہے؟ الذی یملک نفسہ عند الغضب, جو غصے پہ کنٹرول کرتا ہے وہ تو چیمپئن ہے ویٹ لفٹنگ میں. آگے گزرے ومر بقوم یسترعون, کچھ لوگ پہلوانی کر رہے تھے. فرمایا ما هذا, یہ کیا؟ تعجب سے. کیوں تعجب کیا؟ فرمایا لا تنظر الى فخذ حي ولا ميت, زندہ ہو یا مردہ ہو مرد کی ران پردہ ہے, زندہ یا مردہ انسان اس کی ران کو دیکھنا جائز نہیں ہے. کہا یہ کون ہے؟ پہلوانی کا یہ مطلب ہے کہ انسان ستر پوشی سے دور ہو جائے. فرمایا هذا فلان صريع ما يصارع احدا الا صرعا, یہ پہلوان ہے آج تک اس کو کسی نے شکست ہی نہیں دی. فرمایا الا ادلکم علی من هو اشد منه, میں اس سے بڑے پہلوان کی خبر نہ دے دوں آپ کو؟ کہ اللہ کی سل وہ کون ہے آج تک کو جیتا ہی نہیں اسے. فرمایا رجل ظلمه رجل فکظم غیظه فغلبه وغلب شیطانه وشیطان صاحبه. یہ تو ایک آدمی کو شکست دیتا ہے نا, جس بندے پہ ظلم ہو اور وہ غصے کو پی جائے, اپنے آپ پہ بھی کنٹرول کرے, اپنے شیطان پہ بھی کنٹرول کرے, اپنے ساتھی کے شیطان پہ بھی کنٹرول کرے اور اپنے ساتھی کو بھی غصے سے بچائے. یہ ایک کو شکست دینے والا بڑا پہلوان ہے کہ چار کو شکست دینے والا بڑا پہلوان ہے؟ بڑا پہلوان تو وہ ہے. اور ساتھ فرمایا الا وخیرهم, انسانیت میں بہتر وہ ہے, بطیء الغضب سریع الفی, اچھے انسان کی علامت یہ ہے غصہ تو اس کو آئے گا لیکن غصہ لیٹ آئے اور چلا جلدی جائے, یہ اچھے انسان کی علامت ہے. علی وشرهم, اور انسانوں میں سے برا انسان کو ہے, سریع الغضب بطیء الفی, غصہ آ تو جھٹ سے جاتا ہے لیکن آ جائے تو پھر دیری لگا لیتا ہے, جانے کی خواہش ہی نہیں کرتا. اور کچھ لوگوں کو آپ نے کہتے سنا ہوگا بس جی میری تو قیامت تک اس سے سلو نہیں ہو سکتی. ماشاءاللہ کیا کمال کی بات کر دی آپ, بہت آپ میں ہیں, میں سمجھتا ہوں سٹیمنا ہے کہ آپ کس طرح باطل پہ اتنا جم سکتے ہیں. مومن مومن نہیں ایسا کر سکتا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کائنات میں سب سے اعلیٰ ہیں, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دونوں اکٹھے تشریف فرما ہیں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات سنی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات کہہ دی کہ نہیں میرا مشورہ یہ ہے. فرمایا ما اردت الا خلافی, آپ نے میری بات کی مخالفت ہی کی ہے. کہا نہیں نہیں میں نے تو آپ کی بات کی مخالفت نہیں کی. فوراً ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں عمر میں نے آپ کو ویسے کہہ دیا, مجھے معاف کر دو. کہا معاف نہیں کروں گا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطرہ پڑ گیا کہ معاف نہ کیا تو کل قیامت کو بنے گا کیا. کہا عمر معاف کر دو مجھے. کہا معاف نہیں کروں گا. اب عمر بھی عمر تھے,
कहते हैं माफ करते हैं कि मैं जाऊं अल्लाह के रसूल के पास, कहते हैं चले जाओ मैं भी आ जाऊंगा। अब उन्होंने अपनी चादर पकड़ी और आधी जमीन पे है और आधी अपने पास और भाग पड़े। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, कहते इन रजुल कद गामर, इन रजुल कद गामर, लगता है ये आने वाला लड़ाई करके आया है। माल इब्ने अबी कुहाफा, अबू बकर सिद्दीक को किसी ने क्या कुछ कहा है। अल्लाह के रसूल को यह बात भी पसंद नहीं लगी कि वो इस उजलत में आ रहे हैं तो अबू बकर को तकलीफ किसने दी है, और उमर भी टहलते हुए पीछे आ रहे हैं। उमर रज़ी अल्लाह तआला के मिजाज का तो आपको पता है, जो लोग नहीं जुबान से समझते थे वो हाथ से भी समझा दिया करते थे। कहा उमर क्या बात है? कहा अल्लाह के रसूल उमर मुझे माफ नहीं कर रहा। कहा उमर आप अबू बकर को माफ क्यों नहीं कर रहे? कहा सरताज रसूल मैंने तो उस वक्त ही माफ कर दिया, इसको माफ नहीं करना तो किसको करना है, मैं देख रहा था मेरा भाई करता क्या है जरा। फौरन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं लेकिन सरताज रसूल माफ तो ये नहीं कर रहे थे लेकिन बात मैंने की थी। देखिए कितने प्यारे दिल हैं, फौरन उन दिलों को साफ कर लिया है। और उमर रजी अल्लाह तआला से किसी ने पूछा बड़े गर्म मिजाज हो। कहा गर्म मिजाजी तो आपने कह दी लेकिन जब तक मैं मुसलमान नहीं हुआ ना छुप के ही नमाज पढ़ते रहो, इस गर्मी ने आपको आगे बाहर नमाज पढ़ने का मौका दिया है। दीन ला यकूम इल्ला बिर्रिजाल अशिद्दा, दीन मजबूत लोगों से ही कायम होता है। और अल्लाह ताला ने फिर कैसी कुव्वत दी, जिस रास्ते से उमर जा रहे होते थे शैतान उस रास्ते को छोड़ देता था। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बातें समझाई तो सबसे आबा को थी। जा रहे थे उमर रजी अल्लाह तआला नु, सामने अब्दुल्ला बिन जुदर रजी अल्लाह तआला नु और दीगर बच्चे खेल रहे थे। तो वो खलीफा राशिद थे, जब जा रहे थे उमर रजी अल्लाह तआला नु सारे बच्चे भाग गए, अब्दुल्ला बिन जुदर खड़े रहे। कहते आप क्यों नहीं भागे? कहते मैं कुछ और हूँ, रास्ता खुले आप गुजर जाएं। तो उमर रजी अल्लाह तआला ने मुस्कुराए, कहते कसर अल्लाह मिन अम्सालिक, अल्लाह तेरे जैसे बहादुर और पैदा फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेहतरीन वो है गुस्सा लेट आए, आए तो चला जाए, और बुरा वो है जिसको गुस्सा जल्दी आए, जब आ जाए तो जल्दी जाए ही ना। सहाबी ने सवाल कर दिया या रसूल अल्लाह मन अफ़ज़लुन नास, कायनात में सबसे अफ़ज़ल कौन है? قال كل مخموم القلب مخموم القلب صدوق اللسان, مخموم القلب افضل ہے یا صدوق اللسان افضل ہے؟ صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدوق اللسان نعرفه, زبان کی سچائی تو سمجھ میں آ گئی کہ زبان جس کی سچی ہے وہ سب سے افضل ہے, یہ مخموم القلب کیا ہے؟ फरमाया मखमूम القلب से मुराद ये है هو النقي التقي الذي لا اسم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد, ऐसा मुत्तकी और ऐसा पाक साफ इंसान जिसके दिल में ना गुनाह के जज्बात हों, ना बगावत के जज्बात हों, ना हसद के जज्बात हों, और ना ही फ्रॉड और धोखे के जज्बात हों। ये चार जज्बात जो हैं इससे अपने दिल को खाली कर ले तो ये पूरी कायनात से अफजल इंसान बन जाएगा। तो हदीस तो सुनी, जब साद रज़ी अल्लाह ताला ने तशरीफ ला रहे थे तो फरमाया सयतलु लान रजुल मिन हादल फज, इस दरवाजे से एक शख्स आएगा जो जन्नती होगा। अब सबसे आबा टिकटिकी लगा के देख रहे हैं कि कौन है खुशकिस्मत जिसको जन्नत की बिशारत मिल गई। सअद रज़ी अल्लाह तआला ने तशरीफ लाए वतक्तुल लिहयतु मान, उनकी दाढ़ी मुबारक से पानी गिर रहा था, वजू करके आए, दाएं हाथ में खूंटी और बाएं हाथ में जूती पकड़ी हुई है। सहाबा देख के क्या कहती हैं, सुभान अल्लाह, जन्नती न कब्र में गए न हशर न हिसाब किताब, और जन्नती सबब क्या था? तीन दिन सहाबी रहे और आखिर उनसे पूछा कि आपका कैसे आना हुआ? क
कहा मैं तो ये पता ही करने आया था जन्नत की बिशारत कैसे मिली। आप भी तहज्जुद पढ़ते हैं, तहज्जुद तो मैं भी पढ़ता हूँ, कोई फर्क नहीं देखा। फलम्मा वल्लैतु दअनी, जब मैं आने लगा तो कहा बेटे बात सुनो, एक काम मैं करता हूँ शायद वो तेरे भी काम आ जाए। जब मैं सोने लगता हूँ ला अजिदु गिल्लन लि अहद मिनल मुस्लिमीन, मैं सोते वक्त अपने दिल को साफ करके सोता हूँ और कहता हूँ मेरे मालिक मैंने उसको मुआफ किया, तू मुझे मुआफ कर दे। अल्लाह ने दुनिया में जन्नत की बिशारत दे दी। ला अजिदु लैस फी कल्बी गिमरुन, मैंने किसी के बारे में दिल में कभी गिरा नहीं बांधी। और तीसरी रिवायत भी आता है, मैंने कभी हसद नहीं किया। इन तीन चीजों से मैं अपने आप को दूर रखता हूँ, अल्लाह ने दुनिया में जन्नत की बिशारत दे दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें भी अपने सीनों को साफ करने की तौफीक अता फरमाए। जब गुस्सा आ जाए, अब हुक्म तो ये है कि इसको छोड़ा जाए, लेकिन कैसे छोड़ें? शरीयत ने रहनुमाई दी है। सबसे पहला इलाज, व इम्मा यंज़गन्नक मिनश्शैतानि नज़्गुन फस्तईज़ बिल्लाह। शैतान जब तुम्हें वसवसा डालने लगे तो फौरन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो। सबसे पहला इलाज, जब गुस्सा आए तो क्या पढ़ना चाहिए? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, कहता है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औसिनी, मुझे वसीयत कीजिए। قال لا تغضب, गुस्सा करना छोड़ दो। فردد مرارا, बार बार इस बात को दोहराया। قال لا تغضب, गुस्सा न करो। फिर पूछा, قال لا تغضب ولك الجنة, गुस्सा करना तुम छोड़ दो, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत देता हूं। पहला इलाज, जब भी गुस्सा आए तो اعوذ بالله من الشيطان الرجيم पढ़ लिया जाए। ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا غضب احدكم فقال اعوذ بالله سكن غضبه, जब किसी का गुस्सा आए तो اعوذ بالله من الشيطان الرجيم पढ़ लेता है तो उसका गुस्सा ठंडा हो जाता है। سليمان ابن صرت رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم, एक शख्स ने अल्लाह के रसूल के पास एक दूसरे शख्स को बुरा भला कहा। مغضبا قد احمر وجهه يتمزق انفه من شده الغضب, गुस्से में आ गया, चेहरा सुर्ख हो गया और उसकी नाक फूलने लग गई। सरताज रसूल ने जब देखा तो फरमाया, इन्नी अलमु कलिमा, मैं एक ऐसा कलिमा जानता हूं, लो कालहा लज़हब अन्हु मा यजिद, अगर अभी ये कलिमा पढ़ ले तो जिस कैफियत में ये जा चुका है फौरन कंट्रोल में आ जाएगा। वो कौन सा कलिमा है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जब अल्लाह के रसूल ने फरमाया तो उस शख्स ने अऊज़ु बिल्लाह पढ़ी, तो साथी फिर उसको कहता जिसके साथ बात हो रही थी, अमा तस्मा, तुम सुन नहीं रहे अल्लाह के रसूल क्या कह रहे हैं? तो कहते हैं, इन्नी लस्तु बिमजनून, मैं कोई दीवाना नहीं, अब सुन के भी अमल ना करूं, अब तो मैंने पढ़ लिया, अब गुस्सा की जरूरत नहीं। अरबी में एक मुहावरा है, मन इस्तग़द फलम यग़द फहु हिमार, ये भी दुनिया में एक आम है। कुछ लोग गुस्सा नहीं करते लेकिन उनको गुस्सा दिलाया जाता है, और अरब ये कहा करते थे, जिसको गुस्सा दिलाया जाए फिर भी ना आए तो वो तो वैसे ही गधा है। हालांकि ये बात गलत है जो लोग बयान कर देते हैं, जिसको गुस्सा दिलाया जाए उसको भी गुस्से में आने की जरूरत नहीं। वो अपनी क्वालिटी क्यों खराब करता है? उसको अपने वकार को क्यों छोड़ना है? अहनफ इब्न कईस, बहुत बड़े समझदार सरदार, किसी ने पूछा कि इसको सरदार बनाया हुआ कहते हैं, ये गुस्सा नहीं करता, हिलम और बुर्दबारी में बड़ा इसका मुकाम है, आज मैं देखता हूं इसका गुस्सा आता है कि नहीं आता। बड़ी मजलिस में वो बयान कर रहा था, कहा मेरी भी एक बात सुनो। जी बताइए। कहा मैं आपकी वालिदा से शादी करना चाहता हूं। कहा बेटा, मेरे तीन मशवरे हैं,
पहली बात तो ये है कि बेटा इस तरह के रिश्ते मजालिस में तो नहीं होते, आप घर तशरीफ लाइए, एक बात होगी। दूसरा मेरा मशवरा ये है, बेटा आप जवान हैं, मेरा बाप तो दुनिया से चला गया और मेरी माँ की उम्र तो बहुत ज़्यादा है, तो अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया है हल्ला बिकरम तुलाइबुहा व तुलाइबुक, आपने कमवारी से शादी क्यों नहीं करवाई, जाबिर से कहा था। तो बेटा बेहतर यह है कि आप किसी कमवारी औरत से शादी कर ले, बूढ़ी माँ आपकी खिदमत तो नहीं कर सकेगी। तीसरी बात यह है, आपको पता है कि जो कमवारी औरत होती है इज़्नुहा फ़ुमातुहा, वो खामोश रहे तो इसकी रजामंदी होती है। जो सईबा होती है जिसका खामिन फौत हो जाए, तलाक़ हो जाए, उसका मशवरा लेना पड़ता है, अगर वो राज़ी हुई तो ठीक है, वगरना फिर मैं आपसे माजत करूँगा। उसने कहा वाकई ये इस लायक है कि इसका सरदार बनाया जाए। आप थोड़ा सा एक लम्हे के लिए सोचिए, अगर आज किसी को भरी मजलिस में कह दिया जाए, क्या ख्याल है, मुमकिन है? नहीं नहीं, अल्लाह आपको सलामत रखे। यही तो हम समझा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने जज्बात को कंट्रोल में रखने की तौफीक अता फरमाए। आयशा और हफ़ई दो बड़े शायर थे, ये बर्दाश्त बर्दाश्त की बात, दोनों इकट्ठे बैठे डिस्कस कर रहे हैं, तुम भी शायर मैं भी शायर, तेरी भी साथ मेरी बलागत, तुझे लोग झुक झुक के सलाम करते हैं, मुझे कोई पूछता ही नहीं है। कहा ये अल्लाह ताला की मर्जी है। कहा नहीं नहीं, कोई बात तो बताओ। कहा इधर आओ। उसकी उंगली पकड़ी, मुंह में डाल ली, उसको चबाया, उसने चीखे छोड़ दी। बाद में उसकी उंगली छोड़ के अपनी उंगली उसके मुंह में दे दी। अब उसने बदला भी लेना था, उसने खूब चबाया और सुकून से बैठे रहे। जब उसने निकाल दिया, कहा तेरा मेरा यही फर्क है, तुम्हें बर्दाश्त करना नहीं आता। जब तक टॉलरेंस इंसान के अंदर नहीं आता, उस वक्त तक किसी बुलंदी को नहीं ले सकता। बुलंदियां लेने के लिए बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। ये अल्लाह के रसूल का अखलाक ही था कि जो गर्दने तलवारों से नहीं झुकी थी, अल्लाह के रसूल के अखलाक के सामने झुक गई थी। याद होगा आपको सुमामा बिन उसाल का किस्सा। अब उनको कौन पकड़ के लाया था? इंटेलिजेंस ही पकड़ के लाई थी सियाबा की। कहा इसको बांध दो, अफ्तून के साथ बांध दिया। चौधरी से चौधरी होता है। सरताज रसूल आए, मा इंदका या सुमामा, सुमामा कैसे हो? قال ان تقتل تقتل زاد من وان تنعم تنعم على شاكر, अगर एहसान करोगे तो एहसान का बदला एहसान मिलेगा, अगर ऐसी वैसी बात की तो मेरे भी हैं जो बदला लेने वाले हैं। सरताज रसूल मुस्करा दिए कि ये बंदा हुआ है, अभी भी इसकी चदराहट खत्म नहीं हुई। कहा इसको दूध पिलाओ, ठीक हो जाएगा। दूध फितरत है। और सहाबा के साथ उनको छोड़ दिया। दूसरे दिन फिर आए, मा इंदक या सुमामा, सुमामा कैसे हो? सुमामा उसी तरह ही जवाब दे रहे हैं। तीसरे दिन फिर आए, मा इंदक या सुमामा, सुमामा कैसे हो? फिर वही जवाब, قال اطلقوا, इसको छोड़ दो। उसने सोचा तीन दिन दूध ही पिया है, मैं तो समझता था मदीने जैसा बुरा शहर कोई नहीं, और नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, इस हस्ती जैसा किसी का बुरा चेहरा नहीं, इन्होंने मेरे साथ किया क्या है? वहां से निकला, गुसल करके वापस आ गया। सुमामा अब कैसे आए हो? तो सुमामा ने जो बात कही उसका तर्जमा क्या है? अब मौत आएगी तो आपके कदमों में ही आएगी। अल्लाह बोले, अल्लाह की कसम, अब वो लोग मुशरिकीन मक्का एक दाना भी यमन से नहीं मंगवाएंगे। और हुआ ऐसा, कहसाली हुई, पहुंचे उस सामा के पास, सुमामा के पास, कहा जब तक मोहम्मद मुस्तफा नहीं कहेंगे एक दाना भी नहीं दूंगा, वादा किया हुआ है। तो सरताज रसूल ने फरमाया, दे दो दाने, शायद फिर ही मुसलमान हो जाए। फिर भी दिलवा दिए। ये दुश्मन को दूध पिलाया जा रहा है, आज की वोट ना देखो, ठंडा पानी नहीं पूछता। बात बात में फर्क है मेरे भाई। ये अखलाक आली जो है, ये टॉलरेंस जो है, हमें जब तक नहीं अपनाएंगे, वो आजमत नहीं मिलेगी जिसको आज हम खो बैठे हैं। दूसरा इलाज, सुकूत। जब गुस्सा आए तो खामोश हो जाओ। कहीं गुस्सा आए तो हम खामोश होते हैं कि बोलने लग जाते हैं? बोले, इदा गज़िब अहदुकुम फलियस्कुत, इदा गज़िब अहदुकुम फलियस्कुत,
جب تم میں سے کوئی غصے میں آئے تو اس کو فوراً خاموش ہو جانا چاہیے. یہ دوسرا علاج ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ تو پڑھے لکھے ہیں, آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو عظمتوں سے نوازے. ویسے یہ اگر بات عورتوں کو کہیں سمجھ آ جائے تو بہت مسئلہ حل ہو سکتا ہے, کیونکہ ہوتا یہی ہے کہ آپس میں جب کلیش ہوتا ہے, تبادلہ ہوتا ہے گفتگو کا, تو تب غصے میں آتا ہے. وہ اتفاق سے کچھ باتیں عبرتیں بن جاتی ہیں. ہم مولانا صاحب کے پاس عورت آئی, جی خامد لڑتا بہت ہے, تو باتیں اس نے وہاں بھی کو کی ہوں گی. انہوں نے کہا اچھا میں تعویذ تو دے دیتا ہوں. یہ ایک الگ بات ہے کہ تعویذ دینا لینا کیسا ہے, اس لیے ہم کسی دن بات کریں گے. اچھا یہ تعویذ لے جاؤ, جب خامد تم سے لڑنا چاہے نا, اس کو دانت کے نیچے رکھ کے زور سے دبا دینا. جتنا دباتی جاؤ گے اس پہ پریشر بڑھتا جائے گا. اس نے ایسے کیا, اب وہ لے گئی اس کا دانت کے نیچے رکھا اور پریشر بڑھانے کے اس نے خوب زور لگایا. ایک دن بات ہوئی, پورا ہفتہ گزر گیا, لڑائی نہیں ہوئی. جا کے کہتی ہے تعویذ نے تو کیا کمال کر دیا. اس نے تعویذ نے کمال نہیں کیا, آپ کے دانتوں نے کمال کر دیا. تم بولتی تھی تو لڑائی ہوتی تھی. تو بات یہ ہے جب تک انسان خاموش نہ ہو وہاں کون سا رویہ ہونا چاہیے. اور عملہ بنت الزبیر رضی اللہ تعالی عنہ, خالد بن یزید آئے غصے میں آ گئے, ہائپر ہو گئے, وہ خاموشی سے بیٹھی رہی. ان کو اور غصہ آ گیا, کیوں چپ کر کے بیٹھی ہو, میں غلط کہہ رہا ہوں؟ وہ چپ کر کے بیٹھی ہوئی. آپ کو پتہ ہے کہ انسانی فطرت ہے, غصہ ہوتا ہے سسرال کا نکلتا کس پہ ہے, بیوی پہ. پھر کس بیچارے کو تو پتہ نہیں نہ ہوتا. ہوا یہ کہا اس لیے چپ ہو کہ میں غلط کہہ رہا ہوں, یا اس لیے کہ میرا کچھ کرواؤ گی؟ دونوں باتیں ہوگی. اب رام بنت الزبیر کیا کہتی ہیں, لا ہذا ولا ذاک, میں اس لیے چپ نہیں ہوئی کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں, نہ میں اس لیے چپ ہوں کہ آپ کا کچھ کرواؤں گی. انما نحن غیاحین للشم والضم, ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو تو پھول بنایا, اور ان کا مقصد تو خوشبو دینا ہے. ما لنا للدخول بین الرجال, مردوں کی باتوں میں آنا عورتوں کی تو ذمہ داری نہیں ہے. اس دن کے بعد جب تک خالد بن یزید زندہ رہے کبھی دوبارہ غصہ کرنے کا موقع نہیں ملا. ٹالرنس, خاموشی, یہ انسان کو بہت عظمت دلا دیتی. عبد الملک بن مروان تلواریں لے کے آیا, کس کے پاس؟ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس. اور معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کتنے فہیم انسان, سمجھدار انسان, آ کے بولنا شروع کر دیا اور معاویہ خاموشی سن رہے ہیں, اور ہے خلیفہ. اور عبد الملک بن مروان انہی کا بنایا ہوا گورنر اور ساتھ تلواروں والے کھڑے ہیں, اور بات یہ طے ہوئی تھی کہ اگر بولتے جائے تو اڑا دینا. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ فہم و فراست کتنی ہے, خاموشی سے بیٹھے رہے. جب تھوڑی سی اس کی آواز پست ہوئی تو کیا کہتے ہیں, یا قادۃ القادات, او قائدوں کے قائد, تم موسیٰ سے افضل نہیں, میں فرعون سے برا نہیں. موسیٰ اور ہارون کو اللہ نے کہا تھا فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا, جاؤ فرعون کو حکم دینا لیکن نرمی سے بات کرنا. تم موسیٰ اور ہارون سے افضل نہیں اور میں فرعون سے برا نہیں, یہ سختی کیسی؟ یہ ایک جواب تھا معاویہ کا خاموشی سے. اس دن کے بعد پھر عبد الملک بن مروان نے اس کے سامنے آنکھ نہیں اٹھائی. یہ سیکھنے والی چیزیں ہیں. کوئی بڑی سے بڑی بھی بات کر دے, آپ کو گالی دے دے, کو تانا دے دے, کچھ کر دے, سچ بتائے گا ایمانداری سے, بازو ٹوٹ جاتا ہے, کان گر جاتا ہوگا, اور ایک ہونٹ جلدی سے گر جاتا ہوگا, کچھ بھی نہیں ہوتا. صرف سوچنے کی بات ہے. غصے کو دور کرنے کا دوسرا علاج, خاموش ہو جاؤ. تیسرا علاج, کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ. اور چوتھا علاج, بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اذا غضب احدکم وهو قائم فلیجلس, کوئی کھڑا ہے تو بیٹھ جائے. فَإِن لَمْ يَذْهَبْ, اگر غصہ نہیں گیا, فلیضطجع, اس کو چاہیے کہ وہ لیٹ جائے. لیکن آج کل میرے خیال میں ایسا تو نہیں ہوتا, جو کھڑا ہے وہ بھاگ پڑتا ہے, جو بیٹھا ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے, جو لیٹا ہے وہ بغیر دیکھے ہی وہ بھاگ پڑتا ہے. ہوا کیا پتہ اس وقت چلتا ہے جب خود بھی رنگیلا ہو جاتا ہے اور اس کو بھی رنگیلا کر دیتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے.
पांचवा इलाज वजू कर लिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू वाइल अलआफ फरमाते हैं, دخلنا على عروة بن محمد الساعدي رضي الله تعالى عنه, हम عروة بن محمد الساعدي के पास गए, فكلمه رجل فأغضبه, एक आदमी बातें करता गया करता गया, हत्ता कि उनको गुस्सा दिला दिया, فقام, वो खड़ा हुआ, فتوضأ, उसने जल्दी से वजू किया, हम बड़े परेशान कि आस्तीनें चढ़ाई हैं शायद लड़ाई होगी, फिर देखा वजू करे, मैंने कहा शायद पाक साफ होकर लड़ना चाह रहे हैं। वजू करने के बाद कहते हैं, हद्दसनी अबी अन जद्दी अतिया रज़ियल्लाहु तआला अन, मुझे मेरे बाप ने बताया, वो मेरे दादा से अतिया से रिवायत करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इन الغضب من الشيطان, ये गुस्सा शैतान की तरफ से है, व इन الشيطان خلق من النار, और शैतान आग से बना है, व انما تطفئ النار بالماء, और आग पानी से ठंडी की जाती है, فإذا غضب أحدكم فليتوضا, जब तुम में से किसी को गुस्सा आए तो वजू कर लिया करो। कितने इलाज हो गए, أعوذ بالله, खामोश रहना, खड़ा है तो बैठ जाए, बैठा है तो लेट जाए, और पांचवा वजू। छठा इलाज, ألا بذكر الله تطمئن القلوب, दिलों को सुकून मिल सकता है तो किससे, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी गुस्से वाली तबीयत अल्लाह ने दी थी, और आपको पता है कुरान कहता है, فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو बनी इसराइली झगड़ा कर रहे थे छुड़ाने के लिए, एक वैसे ही मारा तो वह कैसा मुसफा कदा अली, वो पूरा हो गया, मारा तो होगा लेकिन न जाने अल्लाह ताला उनको कुव्वत कितनी दी होगी, चले गए अलगर्ज। अल्लाह से कहते हैं, मेरे मालिक मुझे गुस्सा बहुत आता है, कहा मेरे मूसा जब तुम्हें गुस्सा आए तो मेरे जिक्र में मशगूल हो जाया करो, गुस्सा खत्म हो जाए, गुस्सा आए لا اله الا الله استغفر الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوه الا بالله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك استغيث, فورا ذكر میں انسان مشغول ہو جائے تاکہ شیطان کا تسلط نہ ہو۔ کتنی باتیں ہو گئی, ساتویں بات, چھویں کے ساتھ چھ, सातवीं बात ये भी गुस्से का इलाज है कि अल्लाह ताला ने कितना खूबसूरत इंसान को बनाया है, वतीन वज़ैतून वतूरसिनीन वहादल बलदिल अमीन लकद खलकनल इंसान फी अहसन तक़वीम, इंजीर की कसम, जैतून की कसम, तूर सैना की कसम, मक्का मुअज़्ज़मा की कसम, चार कसमें उठाने के बाद अल्लाह फरमा रहे हैं कि हमने इंसान को बड़ा ही खूबसूरत बनाया है। लकद लाम भी तहकीक के लिए और कद का माना भी तहकीक, खलकना भी जो है वो जमा मुतकलम का सीगा, आप कह सकते हैं सुपरलेटिव डिग्री इस्तेमाल की है, कोई है इसके ऊपर कोई डिग्री, ये खूबसूरत चेहरा जब गुस्सा करता है तो कैसा बन जाता है, कभी किसी ने गुस्से के वक्त आईना देखा, इस खूबसूरत चेहरे को बिगाड़ने से बचाव का तरीका क्या है, फौरन सोच पैदा करो कि इस वक्त अगर मेरी तस्वीर उतार ले तो बनेगा क्या, मैं कैसा लग रहा हूँगा, किस तरह इंसान चीते की तरह और न जाने कौन कौन सी अशकाल बनाता है, इस खूबसूरत तस्वीर को बिगाड़ने से बचाव का नजरिया फौरन जहन में लाना चाहिए। और आठवां इलाज, याद रखना जुबान से बोले कलिमात इतने गहरे होते हैं,
جراحات السنان لها التيام ولا يلتام ما جرح اللسان. نیزوں کے زخم مٹ جاتے ہیں لیکن زبان کے زخم نہیں مٹتے. عزت جب انسان زبان سے کوئی کلمات کہہ دیتا ہے کروڑوں روپے بھی لگائے تو وہ احترام واپس آتا نہیں ہے. نواں علاج, اور میں 10 علاج مکمل کر کے بات کو ختم کرنا چاہوں گا. نواں علاج یہ بھی ہے, لوگ جو کسی کے بارے میں کہتے ہیں نا فلاں کا بڑا غصہ ہے, فلاں بڑا فحش گو ہے, بڑا بد زبان ہے, بڑی اس کی لمبی زبان ہے, یہ کسی کا احترام نہیں کرتا, یاد رکھنا یہ جو کمنٹس جاری ہو رہے ہیں یہ تیری جہنم کی کہیں نوید نہ ہو. اہل الجنہ من ملع اللہ اذنیہ من سناء الناس خیرا وهو يسمع. جنتی لوگوں کی نشانی یہ ہے, اس کے کان سن رہے ہوتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یہ بڑا ہی اچھا ہے, اس کا اخلاق بڑا اچھا ہے, اس کے معاملات بڑے اچھے ہیں, اس کا دین بڑا اچھا ہے, یہ جنتی لوگوں کی نشانی ہے. وَأَهْلُ النَّارِ مَنْ مَلَأَ اللَّهُ أُذُنَيْهِ مِنْ سَنَاءِ النَّاسِ شَرًّا وَهُوَ يَسْمَعُ. اور جہنمی لوگوں کی نشانی یہ ہے کہ لوگ ان کے سامنے کہتے ہیں یہ بڑا بدخلق ہے, یہ بڑی گندی زبان والا ہے, یہ لمبی زبان والا ہے. اور یہ لوگ نہیں بول رہے, اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً تَنْطِقُ عَلَىٰ أَلْسِنَةِ بَنِ آدَمْ بِمَا فِي الْمَرْءِ مِنَ الْخَيْرِ وَالشَّرِ. اللہ کے نورانی فرشتے لوگوں کی زبانوں پہ بولتے ہیں یہ اچھا ہے یہ برا ہے. اس لیے دیکھ لو, اپنے آپ کو جنتی لوگوں میں شامل کرنا چاہتے ہو تو پھر ایسے کاموں سے اجتناب کرو جس سے لوگ برائیاں بیان کرتے ہیں. اور اگر انسان بدبختی کی طرف جا رہا ہے اور سمجھتا ہے کہ کنٹرول نہیں ہو رہا, آج ہی اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے, 2 رکتے پڑھ لے, اچھا سا وضو بنا کے اور ہاتھ اٹھا کے کہہ دے میرے مالک میرے پاس تو طاقت نہیں ہے, تو توفیق دے دے میں کام ہی وہ کروں جس سے تو راضی ہو. 10 اور آخری علاج, والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ يحب المحسنین. جنت کن لوگوں کے لیے ہے؟ والکاظمین الغیظ, جو غصے کو پی جانے والے ہیں. والعافین عن الناس, جو لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں. غصے کو پی جانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من جرعة اعظم عند اللہ جرعة غیظ کظمها عبد ابتغاء وجه اللہ. دنیا میں بڑے بڑے مشروبات انسان پیتا ہے, سب سے زیادہ لذت والا مشروب, سب سے زیادہ اجر والا مشروب کون سا ہے؟ اللہ کی رضا کے لیے غصے کا گھونٹ پی لینا. ارحم اسمح یسمح لک, تم لوگوں کو معاف کرو اللہ تمہیں معاف کریں گے. اسمحو یسمح لکم, لوگوں تم لوگوں کو معاف کیا کرو اللہ تمہیں معاف فرما دیں گے. اور اللہ کے رسول فرماتے ان للہ آنیتن, اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کچھ برتن بنائے ہیں. وآنیت ربکم قلوب عباد الصالحین, اللہ تعالیٰ کن برتنوں کو پسند کرتے ہیں؟ نیک لوگوں کے دلوں کو. ان نیک لوگوں کے دلوں کی مثال کیا ہے؟ الینها واحبها وارقها, جن کے دلوں میں اللہ کی محبت ہو اور وہ نرم مزاج ہوں, ان کے اندر رقت ہو, کوئی بات ان کو جنت کی جہنم کے مل جائے تو ان کی آنکھوں نکھر آئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا. کون ہے جو سچا ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے
मैं उसको जन्नत में चबूतरे की जमानत देता हूँ। وببيت في وسط الجنة من ترك الكذب وإن كان نازحا मैं जन्नत के दरमियान में उसको महल लेकर दूंगा जो झूठ छोड़ दे। وببيت في أعلى الجنة من حسن خلقه और जो अपने अखलाक को बुलंद कर ले मैं उसको जन्नत के बाला खाने लेकर दूंगा। और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह करके दिखाया जो मैंने वादा किया था। एक शख्स आया, आप ने अपने सर मुबारक पे चादर रखी हुई है, उसने चादर को पकड़ा और उसको मरोड़ना शुरू किया। अल्लाह अकबर अस्सरत, उसने चादर को खींचा, किसकी चादर को? सरताज रसूल की चादर। क्यों खींचा, क्या वजह थी? कहते मुरली मिन मालिल्लाहि अल्लज़ी इंदक, जो माल है मुझे भी दो। यानी उसके कहने का मतलब ये था, ये अल्लाह ने जो आपको माल दिया है सारा आपके नहीं है, मेरा भी इसमें हक है। आपने वो चादर जब सहाबा ने छुड़ाई, फल्तफत इलैही फ़ضحك, उस शख्स की तरफ देखा जिसने ये ज्यादती की थी, मुस्करा दिए। فأمر له بعطاء, और कहा अगर इसको कोई जरूरत है तो इसकी जरूरत पूरी कर दो। सही बुखारी की रिवायत, अल्लाह की कसम जिंदा दिल इस रिवायत को पढ़ के आगे नहीं गुजरता। इतनी अजमत अल्लाह के रसूल की। और सहाबी रिवायत करते हैं, जहन तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था, यौम हुनैन, हुनैन की जंग में, और भीड़ बहुत होगी। فوضعت بنعلي على رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي رجلي نعل كثيفة, मैंने लोहे की जूती पहनी हुई थी जंग के वजह से, मेरा पांव अल्लाह के रसूल के पांव पे आ गया। अब सोचिए, लोहे की जूती पहनी हो और पांव पे आ जाए, तकलीफ होती है कि नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? बिस्मिल्लाह औजअतनी, बिस्मिल्लाह पढ़ी और कहा तूने मुझे तकलीफ दी है। फनफहनी नफहतन बिसौत लियदी, और आपके हाथ में एक कोड़ा था, आपने उससे मुझे पीछे कर दिया, अपने पांव से उतार दिया। फबित्तु लिनफ्सी ला इमा, कहते मैं रात सोया और मैं सोच रहा हूँ क्या बनेगा, मैंने अल्लाह के रसूल को तकलीफ दे दी, पता नहीं सुबह कौन सी आयत नाजिल होगी कि मैं मुनाफिक हो गया हूँ, मैं क्या हो गया हूँ। फबित्तु लिनफ्सी ला इमा, मैं सारी रात मलामत करता हुआ सोया। फलम्मा अस्बहतु इज यकूलु रजुल अयन फलान इब्न फलान, जब सुबह हुई तो एक आवाज़ आई, कहाँ है फलान बिन फलान? मैंने कहा बस इसका मतलब है कुरान नाजिल हो गया हूँ। فانطلقت وانا متخوف, मैं जा रहा था और खौफ ज़दा था, पता नहीं अब क्या फैसला अल्लाह ने दिया है, लेकिन मैं दिल को समझाता था कोई और भी बात हो सकती। मैं जब गया, सरताज रसूल ने सबसे पहले बात क्या की, इन्नक कद वत्त बिनअलिक अला रिजली फौजअतनी, बताओ कल तुमने मेरे पांव पे लोहे की जूती वाला पांव रखा था? मैंने कहा बस, जिसका खौफ था वो तो हो गया। मैंने कहा जी हाँ। औजअतनी, आपने मुझे तकलीफ दी थी? कहा वाकई तकलीफ दी थी। फनफहतु बिसौत, मैंने आपको हाथ से पीछे नहीं किया था, कोड़े से पीछे किया था। कहा जी हाँ। ज्यादती किससे होगी, तकलीफ किसको पहुंची? मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। قال هذه ثمانون نعجة فخذها بها, ये 80 जानवर ले लो मुझसे, मैंने तुम्हें हाथ से पीछे नहीं किया, कोड़े से पीछे किया था, तुम मुझे मुआफ कर दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये अजमत, कौन है जिंदा दिल इंसान जो इन बातों को सुनकर और पढ़ के फिर भी अपने आप को गुस्से के हवाले करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह की अजमतें करके दिखाई हैं, साबित किया है कि इस जैसी हस्ती दुनिया में नहीं आई। मेरी अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है
अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको वो रास्ता अता फरमाए जिससे अल्लाह राजी हो जाए, हमारी तबीयतों में उभार की बजाय संजीदगी और मतानत आ जाए। जो जिंदा है जब तक रखे ईमान से रखे, जब बुलाए तो ईमान की खूबसूरत कैफियत में बुलाए। इस तरह आज हम अल्लाह के घर में जमा है, अल्लाह हम सबको मुआफ़ करके जन्नत फिरदौस में जमा फरमाए। अकूलु मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाहा अल-अज़ीम अल-जलील ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।